हेलो फ्रेंड्स, घर संसार हेल्थ केयर में आपका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आपको मैं बताने जा रहा हूँ 1 घंटे में खांसी से पाएं छुटकारा। इस जानकारी को बताने से पहले ये मैं आपको बता दूं, आपने हमारे YouTube चैनल घर संसार हेल्थ केयर को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से स्वास्थ्य से संबंधित वो सारी जानकारियां लेकर आएंगे जिसे आप यूज कर जीवन में हमेशा स्वस्थ रहेंगे। ठंड के दिनों में कफ की प्रॉब्लम किसी को भी हो जाती है। अगर हम हमारे घर में ही मौजूद ऐसे उपायों को आजमाएं जिनमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण हो तो इस प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से आपको बता रहे हैं कफ की प्रॉब्लम को दूर करने के 10 आसान उपाय। तो आइए जानते हैं इनके बारे में। 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच अदरक का पाउडर को 1 कप गुनगुने नींबू पानी में मिलाकर पिएं। खांसी में आराम मिलेगा। आधा मुट्ठी किशमिश को 1 चम्मच अदरक के पाउडर में उबालकर पिएं। आराम मिलेगा। 1 मुट्ठी किशमिश पानी में उबाल लें। इसमें आधा चम्मच नींबू पानी मिलाकर दिन में 2 बार पिएं। 1 टुकड़ा गुड़ और 1 टुकड़ा अदरक को पीस लें। इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर गर्म कर लें। इसे दिन में 2 या 3 बार खाएं, राहत मिलेगी। मेथी दानों को पानी में उबालकर दिन में 2 बार पिएं, फायदा मिलेगा। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च पाउडर मिलाकर चाटें। ऐसा दिन में 2 बार करने से सर्दी खांसी दूर होगी। 1 चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप पानी में उबालकर पिएं। यह इन्फेक्शन और वायरस से बचाता है। सुबह शाम हल्दी पाउडर दूध में मिलाकर पिएं। इससे बैक्टीरिया और वायरस से राहत मिलती है। आधा कप अंगूर के जूस में आधा चम्मच पानी मिलाकर सुबह शाम पिएं, राहत मिलेगी। 1 कप गर्म पानी में 5 से 6 तुलसी की पत्तियां उबाल लें। इसे ठंडा करके दिन में 2 से 3 बार पिएं। तो ये थे फ्रेंड्स 1 घंटे में खांसी से पाएं छुटकारा। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। हम कामना करते हैं कि आप और आपका परिवार हमेशा स्वस्थ रहे। धन्यवाद।